to see you. I'm not nominated, but yeah, I really genuinely wish ITA even more successful years to come. Or 18 saal mein to bahut khushi ki baat hai, and I just every year whenever I come to ITA Awards, they've really been kind enough, and I've always been a part of ITA Awards. So I wish them good luck and many more successful years like this. Well, I really don't know filhal ke kab small screen pe aunga, but two of my films are releasing next year, so I really would want you all to go and watch my films. It's going to be my debut film, so 2000 year hopefully is going to be a good year for me. Lot of memories of television. It's not one or two. In fact, I started my journey with television, so it's been a very, very good journey with television, and I've learned a lot. Whatever I've learned in my acting career, I've learned through television. So all I would want to say is that, you know, there is everything that we do in life, whatever medium it is, there's always a lot to learn, and television has given me and taught me a lot. Sorry, I can't hear you. I would say there is a lot of excitement movie ko leke, and I'm grateful to God, I'm grateful to everybody who's been a part of my journey, and I would consider myself really, really, really lucky that my debut ek aisi film ke saath ho raha hai jo real story par based hai, real incidents par based hai, and with such great people that my debut is happening with, Hrithik Roshan sir, Vikas Bhel has directed it, and Sajid Nadiadwala is producing the film, so it's a great platform that I've got. I'm just lucky. Yeah, of course. Well, all of you, thank you so much. You've always supported me, and it's been a long journey since I started acting, and you guys have always given me so much love. Please keep doing so, and please go and watch our films. Thank you. Thank you. Thank you. Happy birthday, ITA. They've completed 18 years. I think congratulations. And yeah, it's been a long journey. Yes. Yeah, 18 saal kam nahi hote. Mujhe industry mein aaya sirf 10 saal hua. I feel it's one of the most oldest television awards and the most authentic ones. So I really wish them all the best and many more to come. And I think TV industry really lacks some really authentic award functions. I think we should have more. ITA is one of them. And congratulations for the journey and for the journey ahead as well. I mean, all the best. With ITA? लास्ट आईटीए में मेरे को याद है जब मैं परफॉर्म कर रहा था मैं भूल गया था स्टेप तो वो याद है और आई गॉट एन अवार्ड फॉर माय लास्ट शो सो या माय फर्स्ट आईटीए वाज फॉर डोली अरमानो की माय लास्ट शो एज फिक्शन एंड दिस टाइम अगेन नॉमिनेटेड फॉर द बेस्ट एक्टर इन पॉजिटिव कैटेगरी लेट्स सी आई सॉरी मेरी भी मेमोरी सिमिलर है ये जो भूल गए थे मैं बहुत भूलता हूँ स्टेप्स I love you all, यार आपका प्यार आपकी बदौलत आज कुल्फी कुमार बाजेवाला जहाँ हैं वो आपकी बदौलत है और मैं जहाँ हूँ वो आपकी बदौलत हूँ थैंक यू सो मच फॉर ऑल यू लव कीप गिविंग कीप थ्रोइंग दैट लव अगेन लेट इट पो शी इज किलिंग इट टुनाइट शी लुकिंग द बेस्ट टुनाइट आज तक अदिति इतनी खूबसूरत नहीं लगी जितनी आज लग रही है हर बार बोलते हो आप Merry Christmas and Happy New Year to everyone. Happy New Year to everyone. Have a blast. Thank you. Thank you. Can you be a little louder? Can I hear you? Congratulations.
देखिए सबसे बड़ी बात 18 साल में आदमी वयस्क हो जाता है, मतलब वोट का अधिकार भी 18 में मिलता है, महिला को शादी का अधिकार जो है 18 में मिलता है। तो सरकार भी मानती है कि 18 में आदमी बड़ा वयस्क हो जाता है, बुद्धिमान हो जाता है, स्मार्ट हो जाता है, मैच्योर हो जाता है। तो आईटी आल्सो हैज मैच्योर्ड एंड रीच्ड ग्रेट हाइट्स। हर क्षण बेमिसाल है। 11वां साल चल रहा है, 11th ईयर, कैन यू बिलीव इट? व्हेन वी स्टार्टेड 28 जुलाई 2008, नोबडी न्यू दैट वी आर गोइंग टू रीच टिल टुडे 2600 एपिसोड्स, द लॉन्गेस्ट रनिंग डेली कॉमेडी ऑफ द वर्ल्ड। So I am not a part of a show, I am part of history. बस आप ऐसे ही देखते रहिए हमें, और जैसा मैं रोज कहता हूँ, देखते रहिए, हंसते रहिए। और आप सभी को शैलेश लोढ़ा की ओर से नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं। 2019 आपके जीवन में बहुत खुशियाँ लाए, समृद्धि लाए। बहुत अच्छा लग रहा है, इट्स बिन अ लॉन्ग टाइम एक्चुअली, यू नो 10th आईटी हमने अभी कुछ टाइम पहले ही मनाया था, और 8 साल बीत गए उसके बाद। बहुत अच्छा लगता है क्योंकि हर साल हम अपनी फ्रेटर्निटी से इसी बहाने मिलते हैं, क्योंकि हमारे शूटिंग शेड्यूल्स इतने बिजी होते हैं कि हम एक दूसरे को मिल नहीं पाते। एंड आईटा इज़ अ लवली वे ऑफ सेलिब्रेटिंग सक्सेस, एंड आई रियली विश ऑल द नॉमिनीज ऑल द बेस्ट, मे द बेस्ट वन विन। हाउ एम गोइंग टू प्रेजेंट एन अवार्ड, एंड आई होप कि मेरे हाथ से जिसको भी अवार्ड जाए वो वाकई में डिजर्व करे। यार आई लाइक टू विश देम अ वेरी वेरी हैप्पी न्यू ईयर। हर साल हम यू नो प्रे करते हैं कि हमारा अगला साल और भी अच्छा जाए, सो आई लाइक टू प्रे दैट फॉर एवरीवन, एंड विश यू गाइस अ ग्रेट ईयर अहेड। आई एम टुडे इन ग्लिटर, सो आई गॉट गोल्ड, आई गॉट डायमंड, आई गॉट रेड, सो मैंने सारा ग्लिटर जितना था सब पहन लिया, सो आई एम वेरी हैप्पी टू वेयर दिस। देखिए 5 साल पूरे हो गए हैं, एंड वी आर रियली हैप्पी पीपल, क्योंकि 5 साल हमने कभी सोचा भी नहीं था कि इतने प्यार से इतने स्मूथली निकल जाएंगे। अचानक एक दिन आपको रियलाइज हो 5 साल हो गए, सो वही फीलिंग अभी आईटा के लिए भी आ रही है कि 18 साल निकल गए आईटा के। एक टाइम पे हम इसे टेलीविजन पे देखते थे घर पे बैठ के, फिर धीरे धीरे मैं इसका हिस्सा बन गई, एंड आज मैं यहाँ हूँ इनका 18वां साल सेलिब्रेट करने के लिए। सो आई एम एक्चुअली लुकिंग फॉरवर्ड टू ऑल द प्रोग्राम्स जो कि आज होने वाले हैं, अंदर जो भी परफॉर्मेंसेज होंगे। बस मोहब्बतें, बहुत सारे लोग जुड़े हैं हमारे शो के साथ आज। इनफैक्ट हमने सेलिब्रेशंस के दौरान थैंक्स टू स्टार प्लस काफ़ी अच्छी तरह से हमारे साथ जुड़े हुए जो यूनिट मेंबर्स हैं उनको धन्यवाद अदा किया। सो जितना लंबा चले शो यूनिट मेंबर्स के लिए तो बहुत अच्छा ही होता है। इट्स अ प्रिटी अटायर बाय कल्की, और विक्टर मेरे स्टाइलिस्ट हैं, शाहरुख और जाहिदा मेरे मेकअप एंड हेयर स्टाइलिस्ट हैं। फोर्ब्स में सेकेंड टाइम इन अ रो मेरा टॉप 100 में आया है नाम। एज एन इंडिविजुअल मैं काफ़ी रिस्पॉन्सिबल महसूस करती हूँ, मुझे लगता है कि भाई अभी बहुत काम और करना है टू सस्टेन एंड टू फील सैटिस्फाइड, क्योंकि अभी मेरा सेटिस्फैक्शन पॉइंट नहीं है, अभी मुझे बहुत कुछ करना है। पर हाँ, परिवार की जहाँ तक बात है, परिवार को तो अच्छा ही लगता है, अपने वेलविशर्स बहुत खुश होते हैं, वो फैमिली मेम्बर्स हो, फ्रेंड्स हो या फैंस हो, दे लव देयर पीपल ग्रोइंग। सो आई एम थैंकफुल टू माई पीपल कि उनकी शुभकामनाओं के कारण मैं आज यहाँ हूँ। किसके साथ? कोई नए शो की बात कर रहे हो, उनके बारे में क्या?
प्रजापति ने 5 साल कंप्लीट किए और हमारे बहुत अच्छे अच्छे ट्रैक्स आते रहते हैं. सो वी हैव अगेन कम अप विद दिस न्यू ट्रैक जिसमें हम वुमेन एम्पावरमेंट दिखा रहे हैं. सो स्टे ट्यून्ड, काफ़ी अच्छा चलेगा ये शो. From what I've heard, it's one of the biggest TV award shows of the year, so I'm very excited to be here. I guess it's the start of the award season, so that's always really nice, and I believe I'm nominated tonight, so I'm excited to see what happens because it's the first time that's happening. So very excited to see everybody tonight and see who wins. Nominees now? Are you nominated? I am nominated tonight. Yeah. My beautiful attire is made by my dress. So designer. This is my stylist. Adam Malik. Adam Malik. Yes. Well, this year I believe we're going to be doing, hopefully doing season 3 of Karan Jeet Kaur, which will be very exciting. And I have 2 South films that I'm signed for and a Hindi film. So it's going to be a busy year. Busy year. And what's your Christmas and New Year? Just what's your plan? Well, our household just celebrated Hanukkah, so happy Hanukkah, everybody. And now on to Christmas. I'm very excited. It's the first year that I get to see my daughter in a Christmas concert singing Jingle Bells. So that's my plan, and I can't wait to see it. What New Year wish? Yes. To everybody out there, Merry Christmas, Happy New Year, Happy Hanukkah, Happy anything that you're celebrating, and be safe. Thank you. Be careful of the dress, please. Come on, let's go. I am glad. हम टीवी करते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल नमस्कार एवरीवन, दिस इज़ आरती नागपाल एंड आई एम ग्लैड टू बी हियर. शशि एंड अनुरंजन, दे आर डियर फैमिली फ्रेंड्स, हैव बीन रेगुलरली कमिंग फॉर देयर अवार्ड्स एंड इट्स ग्रेट थिंग कि इनके अवार्ड्स 18 साल के हो गए हैं. फाइनली दे हैव बिकम टीन्स. सो कंग्रेचुलेशन टू ऑल द टीम मेम्बर्स एंड आईटा. I'm looking forward to the awards. Yes. I wish everyone Merry Christmas. If you don't get Santa at home, you please be Santa for others who are deserving, jo underprivileged hain, jinko zarurat hai, unke liye ek choti si gift ya kisi ko smile bhi agar aap gift kar sako, तो आप बहुत अच्छे इंसान बन सकते हो. एंड आई विश ईच एंड एवरीवन हु इज वॉचिंग दिस हैप्पी न्यू ईयर. 2019 इज मैजिकल, बिलीव इट. थैंक यू. या कंग्रेचुलेशंस आई टी ए, इट्स अ यू नो बिग अचीवमेंट. एंड यू नो आप इसी तरह आने वाले कई सालों तक सक्सेस करते रहें और खूब सारे अपने बर्थडेज मनाते रहे, लाइक 19, 20, 200, 500 एंड मेनी मोर टू कम, और हम आपके साथ इसी तरह जुड़े रहें. Actually, yes, I am nominated, and our show is also nominated, Ishq Mein Mar Jaawa, and these are my first nominations with IT Awards, so I am excited and I am nervous as well. Let's see kya hota hai.
obviously मैं सभी fans को thank you कहना चाहूँगी because without you people seeing it and you people loving it हम कुछ नहीं कर सकते थे. This was a totally different concept that we had. A thriller concept in our show, but you all loved it and you all accepted it. So thank you very much, and हमें इसी तरह अपना प्यार देते रहिए. And we love you all a lot, really. Thank you. मैं सभी फैंस को न्यू ईयर की हार्दिक शुभकामनाएं दूंगी. भगवान आप सबको सलामत रखे, खुश रखे, और आप सबका नया साल बहुत अच्छा बीते. थैंक यू. बहुत चीज़ें बदल गई है, बहुत चीज़ें वैसी ही हैं. आई एम स्टिल अटेंडिंग एवरी फंक्शन ऑफ ITA हैप्पीली एंड होपिंग टू सी माई पियर्स विन सो मेनी अवार्ड्स. इट्स अ ग्रेट फीलिंग. थैंक यू. आई लव यू. नो नथिंग. कोशिश कर रही हूँ. बहुत बड़े बड़े प्लेयर्स हैं, उसमें एक छोटा सा खेल हम भी खेल रहे हैं ऑल बालाजी का. बट आई एम होपिंग कि हमारे शो लोगों को पसंद है जो आ भी रहे हैं. तो ग्रैटिट्यूड फील कर रही हूँ. हर महीने कुछ नया आएगा, आप देखते रहिए. जी बहुत एक्साइटेड हूँ. मोर देन एक्साइटमेंट, आई थिंक मैं ज़्यादा एक्साइटेड इसलिए हूँ कि मुझे यहाँ पे बुलाया गया है एंड एक सेंस ऑफ रिकग्निशन है जो, क्योंकि मैं टॉप 5 में नॉमिनेटेड हूँ. सो और अच्छा लग रहा है कि आपको व्हेन पीपल रिकग्नाइज यू, सो वो और ज़्यादा एक अचीवमेंट होती है. फैंस ही नहीं, मैं खुद वेट कर रहा हूँ खतरों के खिलाड़ी कब आएगा ऑन एयर, कब मैं अपने आप को देख पाऊँगा खतरों के खिलाड़ी. नहीं, बेसब्री से मैं कभी इंतज़ार नहीं करता किसी अवार्ड के लिए. अगर अवार्ड देना होता है तो ऑब्वियसली मिल जाता है. बट हाँ, टॉप 5 कैटेगरी में मैं नॉमिनेटेड हूँ और साथ में मेरे दोस्त भी नॉमिनेटेड हैं, नकुल और रणदीप. तो कॉम्पिटिशन स्ट्रांग है. यार, इट हैज़ बीन अ वेरी लॉन्ग डे फॉर मी, तो मैं ज़्यादा कुछ चेंज नहीं किया. आई एम जस्ट वेयरिंग रोहित वर्मा डिज़ाइन राइट नाउ. इट्स वेरी कम्फर्टेबल और वेलवेट है. सो या जस्ट ब्रेक राइट नाउ. जी सारे फैंस को यही कहना चाहूँगा, हैप्पी न्यू ईयर एंड मेरी क्रिसमस. चाहता हूँ कि ऊपर वाला सारी खुशियाँ आपकी झोली में डाल दे एंड जस्ट स्टे पॉजिटिव, रिमेन हेल्दी. ITA का 18th year है. I wish them all the best, congratulations, and we are very glad ke Nagin is nominated. बहुत खुश हैं, we are really happy to be here. Fingers crossed, I just hope ke हम जिस category में nominate हुए हमें award मिल जाए. Yes. Of course, we are very excited, very nervous at the same time. We have worked so hard and you know, viewers have also supported us. So let's see, we are nominated, award मिलता है कि नहीं. वही वो छोटे बच्चे वाली फीलिंग होती है ना जब रिजल्ट आने वाला होता है, तो वैसा सा कुछ है. लेकिन फिर भी वी विश, हम चाहते हैं कि हमें अवार्ड मिल जाए. बहुत मेहनत करते हैं, आगे भी करते रहेंगे. आप लोग ही हैं जो जिता सकते हैं, तो प्लीज़ जिताइए. जब से आया तब से टॉप पर ही है, इसको लेकर कितनी ज़्यादा एक्साइटमेंट शुरू में थी, बट उसके बाद प्रेशर होता है अपनी, बिकॉज वी आर आर ओन कॉम्पिटिशन, यू नो, एक्सपेक्टेशंस हैं व्यूअर्स की, तो वो पूरे करने के लिए
that's what I said, you know, our team is working so hard to just maintain that number one position. Actually, from the scratch, jab hamara season start hua, tabhi se we were under a lot of pressure because the previous seasons had done so well. So, and we have like entirely new cast. Yeah. So that was the... So from the director to the creatives to actors, we've all given 100% and aisa lagta hai ki hamari mehnat safal hui. आप बता दीजिए क्योंकि नहीं जानते आपको पता है नो अभी कर ले परफॉर्मेंस आप हमारे शो में ही देखिए प्लीज जी वही कहा ना इसलिए हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा वर्क हार्ड करते हैं हर हफ्ते जब रेटिंग आती है और सपोजिंग एक पॉइंट भी ड्रॉप होती है तो ऐसे लगता है कि कुछ फिक्स करना है कुछ करेक्ट करना है सो दैट यू नो वी बैक अप देयर सो But it's the beauty of being on the top is also amazing. We are really enjoying it. And thank you so much. Thank you, and we all hope ke please Nagin dekhte rahiye, keep loving Nagin, and this Nagin come here. Keep loving Nagin. Keep watching. Keep watching us. And we love you guys. We love you. Thank you. Happy New Year to all of you. Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. Ji, visuals.